एक पुरानी हवेली की टूटी दीवार में एक कबूतरी चंपा ने घोंसला बनाया था। उसके दो बच्चे टिंकू और झिलमिल दीवार की दरारों में खेलते, चहकते और माँ से कहानियां सुनते। एक रात दीवार अचानक हिलने लगी। हवेली गिरने वाली थी। चंपा ने बच्चों को बाहर धकेलने की कोशिश की, मगर दरार बंद हो गई। माँ अंदर फंस गई। तभी दीवार से एक हल्की सी गूंज आई, ऊ ऊ। बच्चों की चीख सुनकर नीचे मंदिर में बज रही घंटियों की आवाज से कंपन हुआ और चमत्कार, दीवार खुद ब खुद एक ओर झुक गई। चंपा फड़फड़ाकर बाहर आ गई। बच्चों ने पहली बार माँ को गले लगाया, न सिर्फ पंखों से बल्कि आंसुओं से। लेकिन अभी लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।